गहरा सांस लेंगे, छोड़ दीजिए, हाथ मोड़िए दोनों, पेट पे रखिए। राइट वाले पैर का अंगूठा हिलाएंगे, केवल अंगूठा। ऊपर हो जाएंगे पूरा। कितना लेके आए रखिए, रिलैक्स रखिए। हाँ, सीढ़ियाँ आप उतर पा रहे हैं, चढ़ पा रहे हैं? उसमें दिक्कत नहीं हो रही, आसानी से चल पा रहे हैं। गहरा सांस, गहरा सांस लेंगे, ना टाइट किया हुआ है आपने, विदाउट मोड़ के रखते हैं आप। देखिए, शोल्डर और नीचे जाएगा आपका, ऐसे। गहरा सांस फिर से, छोड़ो सांस, विदाउट। ठीक है, फिर से गहरा सांस लीजिए, छोड़ो, फिर से विदाउट, फिर से गहरा सांस लेंगे, छोड़ो, नहीं उठाना, छोड़ो, छोड़ दीजिए, सांस छोड़िए, सांस, शरीर ढीला छोड़िए, विदाउट, गहरा सांस लीजिए, विदाउट, बॉडी लूज, विदाउट, गहरा सांस, गहरा सांस लीजिए, गहरा सांस लीजिए, कंधा ऊपर उठाइए, गहरा सांस लीजिए, छोड़ो सांस, विदाउट, दूसरी तरफ घुमाइए, इधर खड़े होके टोनी आगे कीजिए, नीचे नीचे नीचे, हाथ नीचे और गर्दन पे, यहाँ से छोड़ो और नीचे लाइए, गर्दन पे ऐसे उंगली फंसाइए, ये ऊपर करो, विदाउट, दूसरी तरफ। ठीक है, गहरा सांस लीजिए मैडम, छोड़ दीजिए, हाँ, रिलैक्स।